हेलो फ्रेंड, मैं योगिता आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल योगितास किचन में। आज मैं बहुत ही सिंपल और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी लाई हूं, वो है सूजी के अप्पे। तो अप्पे की इस रेसिपी को जानने के लिए आप मेरे इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिए। तो चलिए हम बनाते हैं सूजी के अप्पे। तो अप्पे बनाने के लिए मैंने 2 कटोरी सूजी ली है। इसमें 1 कटोरी दही ऐड कर देंगे हम। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, ये आधी गिलास पानी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं और बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। एक थिक बैटर बना के तैयार करेंगे हम। ये देखिए बैटर बन गया है। अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढक करके रख देंगे ताकि हमारी सूजी फूल जाए अच्छे से। जब तक कि हमारी सूजी फूल रही है हम चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा फ्रेश नारियल लिया है, थोड़ी सी धनिया पत्ती ली है और 4 हरी मिर्च ली है। अब हम इसको एक मिक्सी जार में डाल करके पीस लेंगे सभी चीज़ों को। हमने यहाँ थोड़ा सा पानी यूज़ किया है, हमने 2 से 3 चम्मच पानी यूज़ किया है। अब हम मिक्सी जार का लीड लगा करके हम इसे पीस लेंगे बारीक। ये देखिए हमने चटनी पीस करके तैयार कर ली है। अब हम इसका तड़का तैयार करते हैं। तड़का लगाने के लिए गैस चालू करके हमने सबसे पहले एक पैन रखा है। पैन में 2 चम्मच तेल ऐड कर देंगे और तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें आधी चम्मच राई ऐड कर देते हैं और राई को हल्का चटकने देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देते हैं और आधी पिंच हींग ऐड कर देंगे इसमें हम। 2 लाल मिर्च खड़ी ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें जो हमने चटनी पीसी थी उसको भी ऐड कर देते हैं और मिक्स कर देते हैं। कुछ देर के लिए सेक लेंगे इसे। ये देखिए चटनी सीख गई है। अब इसमें थोड़ा सा 1/4 चम्मच हमने नमक ऐड किया है। नमक आप टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं। और सभी चीज़ों को मिक्स करके 2 मिनट के लिए चला लेंगे, सेक लेंगे चटनी को। ये देखिए चटनी सिककर तैयार हो गई है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। अब हम बैटर को चेक कर लेते हैं। बैटर हमारा फूलकर काफ़ी थिक हो चुका है। ये देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसे वापस से मिक्स कर लेंगे। हमने मिक्स कर दिया है और इस तरह की कंसिस्टेंसी के साथ हम बैटर को रखेंगे। अब हम इसमें सब्जियां ऐड कर देते हैं। हमने यहाँ एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसको बारीक काट लिया है, इसे ऐड कर रहे हैं। एक शिमला मिर्च ली थी बारीक काट ली, इसको भी ऐड कर रहे हैं। 2 हरी मिर्च बारीक काट लिया, इसको भी ऐड कर रहे हैं। एक मीडियम साइज़ का टमाटर काटा, इसको भी ऐड कर रहे हैं। आप चाहे अपने पसंद की कोई भी सब्जियाँ ले सकते हैं, जैसे बीन्स ले सकते हैं, कॉर्न ले सकते हैं, गाजर ले सकते हैं। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। आधा चम्मच हमने बेकिंग सोडा लिया है, इसे भी ऐड कर देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इंस्टेंट बना रहे हैं इसलिए अभी हम बेकिंग सोडा का यूज़ करते हैं। अगर हम इंस्टेंट नहीं बना रहे हैं, जैसे हमने सूजी को रात में भिगो कर रख दिया हो दही में, तो हमें बेकिंग सोडा नहीं डालना है। अब हम इसमें आधी चम्मच नमक ऐड कर देते हैं और मिक्स कर लेंगे। अब हम अप्पे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अप्पे में कर लेंगे, उसको गैस पे रखेंगे गर्म होने के लिए और उसमें थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे। हर एक मोल्ड में थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें हर मोल्ड में 1-1 चम्मच बैटर डाल देंगे। 1 चम्मच से ज़्यादा बैटर नहीं डालेंगे, नहीं तो बैटर फूल करके बाहर आ जाएगा। इस तरह से हर मोल्ड में 1-1 चम्मच डाल देते हैं हम। ये देखिए हमने हर मोल्ड में 1-1 चम्मच बैटर डाल दिया है और अप्पे बनने के लिए रख दिए हैं। मीडियम आंच पर हम अप्पे को सेकेंगे और ढक लेंगे इसको थोड़ी देर के लिए, हम 2 से 3 मिनट के लिए। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेते हैं अप्पे को। ये देखिए हमारे अप्पे सीख चुके हैं एक तरफ से। अब इन्हें हम पलट लेंगे दूसरी तरफ भी। अब हम इन्हें दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लेंगे।
मीडियम आंच पे। और अब हम हर मोल्ड में एक या 2 बूंद तेल डाल देंगे। अगर आप तेल का यूज़ कम करना चाहते हैं तो आप ना डालिए। और सेक लेंगे इसे भी हम 2-3 मिनट के लिए ढक करके। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब हम अप्पे को चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारे अप्पे दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक चुके हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और सर्व कर लेंगे। ये देखिए हमारे अप्पे बनकर के तैयार हैं। बहुत टेस्टी अप्पे बने हुए हैं। आप इसे सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। और ये डाइट फूड भी है और हेल्दी भी है। अगर आपको मेरी अप्पे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो मैं फिर मिलती हूँ आपको एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।